फ्रेंड्स, इजिप्शियन फ्लोवर पंछी जो मगरमच्छ से नहीं डरता, ये मगरमच्छ के मुंह में जाकर वापस आ जाता है। लेकिन कैसे, चलिए जानते हैं। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो में आप तक पहुंचाते रहूं। आप लोग मगरमच्छ को तो जानते ही है, इसके सामने कोई जानवर आ जाए या इंसान आ जाए, ये उसे अपने जबड़े में फंसाकर उसके टुकड़े कर कच्चा चबा जाए। लेकिन इजिप्शियन फ्लोवर एक ऐसा पंछी है जो मगरमच्छ से नहीं डरता, ये मगरमच्छ के मुंह में जाके वापस आ जाता है। एक्चुअल में मगरमच्छ और इजिप्शियन फ्लोवर ये दोनों एक दूसरे के दोस्त होते हैं। इजिप्शियन फ्लोवर पंछी मगरमच्छ के मुंह में जाकर मगरमच्छ के दांतों में फंसे हुए मांस के टुकड़े को खा लेता है, जिसकी वजह से मगरमच्छ के दांतों की सफाई हो जाती है। मगरमच्छ के दांतों में कुछ भी अटका रहे, इजिप्शियन फ्लोवर पंछी उसे साफ कर देता है और मगरमच्छ भी बड़े ही मजे से इस सफाई का आनंद लेता है। और इसी वजह से मगरमच्छ, इजिप्शियन फ्लोवर पंछी उनके मुंह में जाने के बाद में उसका शिकार नहीं करते। क्या आप लोगों ने कभी मगरमच्छ को देखा है? कमेंट जरूर कीजिए। थैंक यू।